LG फ्लैट्रॉन टीवी है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें पिक्चर आ रहा है, साउंड नहीं है। इसका बोर्ड ये है। साउंड में एम्पलीफायर आईसी लगा हुआ है। TDA 7297। TDA 9340PS। TDA 9340PS N3A1528 है सर। देख के बाद में बताते हैं। ये सप्लाई आईसी है। इसका 3 नंबर पिन, मतलब 1 2 3, इसका 3 नंबर पिन में सप्लाई वोल्टेज आता है। तो यहाँ से होते हुए सप्लाई वोल्टेज यहाँ से होते हुए चोपर है। चोपर में इस VCC लिखा हुआ है। ये जो सप्लाई है, ये सप्लाई यहाँ से निकलकर यहाँ एक डायोड दिया हुआ है। ये डायोड से होके लाइन आ रहा है। इस लाइन में VCC का लाइन आ रहा है। चोपर से डायोड में से होके यहाँ VCC लाइन आ रहा है। ये यहाँ एक कॉइल लगा हुआ है। यहाँ से यहाँ कॉइल लगा हुआ है। इस कॉइल में कोई कंटिन्यूटी मुझे नहीं दिख रहा है। मतलब सप्लाई यहाँ आ रहा है, यहाँ से यहाँ नहीं आ रहा है। ये सप्लाई यहाँ से होते हुए सीधा इस आईसी का 3 नंबर पिन में, यहाँ से होते हुए इस आईसी का 3 नंबर पिन में सप्लाई आ रहा है। इस पिन में सप्लाई आ रहा है। देखते हैं क्या है। वहाँ कॉइल लगा हुआ है, कॉइल देखते हैं। ये कॉइल वहाँ लगा हुआ था, जो कि रस्ट लगने से इसका कनेक्टर टूट चुका था। रस्ट लग के इसका कनेक्टर निकल गया था, टूट गया था। इसका कनेक्टर, इसको अब नया कॉइल लगाते हैं या देखते हैं इसको क्या किया जाए। नया कॉइल लगा के फिर देखते हैं क्या होता है। इस कॉइल का रास्ट हटा के यहाँ पे इस तरह से जॉइंट कर दिए हैं। ये आईसी है। इस आईसी का यहाँ से सप्लाई आ रहा था चोपर से। ये कॉइल यहाँ से टूट चुका था, इसका कनेक्टर टूट चुका था। इसको इस तरह से दोबारा कनेक्शन कर दिए हैं। अभी सप्लाई वोल्टेज चेक करके देखते हैं सही बन रहा है या आ रहा है या नहीं आ रहा है। इस जगह
17.9, हाँ ठीक है। अच्छा, IC तक 3 नंबर पिन, IC का 3 नंबर पिन, IC का 3 नंबर पिन, यहाँ भी 17.89, ठीक है, वोल्टेज सही है। अब सही है, साउंड भी आने लगा है। पिक्चर भी आ रहा है। यहाँ जो लाइन आ रहा है ये वर्टिकल सेक्शन का फॉल्ट है। IC का एक पिन स्टैंड बाई होता है, एक म्यूट पिन होता है। 1 2 3 4 5 6, इसका 6 नंबर पिन स्टैंड बाई है। तो ये 6 नंबर पिन इसका म्यूट है, कोई भी वोल्टेज नहीं है इसमें। अच्छा, 7 नंबर पिन, 7 नंबर पिन ये स्टैंड बाई है, इसमें भी कोई वोल्टेज नहीं है। पावर सप्लाई, स्टैंड बाई, म्यूट और स्पीकर आउट। स्पीकर पावर सप्लाई, स्टैंड बाई और म्यूट, और यहाँ है स्पीकर आउट। ये तीनों पिन है स्पीकर आउट। दोनों पिन स्पीकर आउट का दोनों पिन आउटपुट से ही निकल रहा है, मतलब IC से ही निकल रहा है। अगर ये सही हो तो IC सही है, नहीं तो